हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सबका जस्ट वॉच जेडी में। दोस्तों, गेमिंग सीरीज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कॉस्मिक बाइट का बजट गेमिंग आरजीबी कीबोर्ड। दोस्तों, इस कीबोर्ड को अगर आपने हाथ लगा लिया तो समझ लो कि आपने बाहुबली की तलवार को हाथ लगा लिया। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कॉस्मिक बाइट के CBGK05 आरजीबी वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड का। दोस्तों, कॉस्मिक बाइट के इस कीबोर्ड को हमने दिवाली के सेल में मंगवाया था, लेकिन काफी सारे प्रोडक्ट के चलते हम इसका रिव्यू और अनबॉक्सिंग नहीं कर पाए थे, तो आज इसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे चैनल में बजट रेंज की गेमिंग एसेसरीज को ही हम लेकर आते हैं, तो ये कीबोर्ड को भी हमने बजट प्राइस रेंज में ही इसको परचेस किया है। दोस्तों, कॉस्मिक बाइट के इस गेमिंग कीबोर्ड की हमारी परचेस प्राइस बैंक डिस्काउंट को काट के है सिर्फ और सिर्फ 670 रुपीज। दोस्तों, इस प्राइस रेंज में जनरली आपको नॉर्मल कीबोर्ड्स देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे हमको 670 रुपीज में कॉस्मिक बाइट का आरजीबी गेमिंग कीबोर्ड मिल गया, तो हमने इसको ये अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं किया और तुरंत इसे परचेस कर लिया। तो चलिए सबसे पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। अनबॉक्सिंग करने के बाद उसके फीचर्स देख लेते हैं। फीचर्स देखने के बाद उसका परफॉर्मेंस देख लेंगे और लास्ट में कंक्लूजन कि आपको ये कीबोर्ड परचेस करना चाहिए या नहीं, और करना चाहिए तो किस प्राइस रेंज में करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले अगर आप हमारी जस्ट वॉच जेडी चैनल में नए हो, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग कॉस्मिक बाइट के CBGK05 टाइटन आरजीबी वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड का। तो मैं जाता हूँ बॉक्स लेने, वहां तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले बॉक्स के ऊपर नजर मार लेते हैं। तो बॉक्स में सबसे पहले हमको टॉप राइट साइड कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। नीचे रेम्बो बैकलाइट कीबोर्ड लिखा हुआ एंड नीचे की साइड कीबोर्ड का मॉडल नंबर CBGK05 टाइटन। बीच में कीबोर्ड की पिक्चर्स दी है एंड लेफ्ट साइड कुछ कीबोर्ड के स्पेसिफिकेशंस। बॉक्स के बॉटम साइड आपको कॉस्मिक बाइट के हर प्रोडक्ट के बॉक्स की तरह प्रोडक्ट रिलेटेड इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है एंड राइट साइड कीबोर्ड के स्पेसिफिकेशंस, जो वीडियो में हम आगे देखने ही वाले हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं हमारे अनबॉक्सिंग नाइफ से। बॉक्स ओपन करते ही आपको सबसे पहले यूजर मैनुअल मिल जाता है एंड अगर हमारा वीडियो पूरा देखकर आप प्रोडक्ट परचेस करने वाले हैं तो फिर भाई मत पढ़ना यूजर मैनुअल, क्योंकि सब कुछ हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। अब इस कीबोर्ड के साथ आपको 1.6 मीटर की एक लंबी वाली ब्रेडेड USB केबल मिल जाती है। ब्रेडेड केबल की क्वालिटी डिसेंट है एंड केबल की लेंथ 1.6 मीटर है, तो आप अगर पैर लंबे फैलाकर गोद में रखकर भी कीबोर्ड को यूज करना चाहे तो आराम से कर सकते हैं। तो फाइनली अब बारी आ गई हमारे कीबोर्ड की। चलिए अब कीबोर्ड को कवर से बाहर निकालते हैं एंड ये रहा हमारा कॉस्मिक बाइट टाइटन कीबोर्ड। इस कीबोर्ड की सबसे यूनिक बात यह है कि इसकी फ्रेम है वो एक मेटल फ्रेम है। कीबोर्ड की कीज सेम मैकेनिकल कीबोर्ड जैसे ही दी गई है। कीज के सेंटर में माइनर खड्डे जैसा शेप दिया गया है ताकि फिंगर्स को ग्रिप अच्छी मिल सके। पीछे की साइड आपको वुडन पैटर्न में प्लास्टिक बैग दिया गया है एंड इसमें आपको स्क्रूज देखने को मिलते हैं बैक साइड से कीबोर्ड को ओपन करने के लिए, बट हम करेंगे नहीं। इस सपोर्ट की हेल्प से आप टॉप साइड से कीबोर्ड को थोड़ा ऊपर रखना चाहे तो रख सकते हैं। बटन पे नीचे की साइड आपको रबर ग्रिप मिलती है कुछ इस तरह की, ताकि भाई आपको गेमिंग करते टाइम कीबोर्ड टेबल से चिपक के रहे। लेकिन हाँ, अगर आप पैर फैलाकर बैठे हो तो फिर ये आपके पैर के ऊपर वर्क नहीं करेगा। इस कीबोर्ड में आपको मेम्ब्रेन कीज मिलती है। कीज के नीचे की साइड कुछ इस तरह की RGB लाइट देखने को मिलती है। चलिए अब कीबोर्ड को लैपटॉप से कनेक्ट कर लेते हैं। इस कीबोर्ड का रनिंग टाइम मोर देन 10 मिलियन टाइम्स है, तो गेम खेलते खेलते आप थक जाओगे, कीबोर्ड नहीं थकेगा। इस कीबोर्ड में आपको 12 डेडिकेटेड शॉर्टकट कीज मिलती है, जिसको आप FN कीज के साथ प्रेस करके यूज कर सकते हैं। गेमिंग कीबोर्ड है तो WASD की कीज को बोल्ड फॉन्ट में दिया गया है, जो कीबोर्ड को और अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड करता है। अब अगर आप लेफ्टी है और आपको WASD के कमांड को राइट हैंड से ऑपरेट करना है तो आपको FN+W प्रेस करना है, तो आपके एरो कीज WASD के प्लेस पर गेमिंग के लिए वर्क करने लगेगी। सेम FN+W प्रेस कर वापस नॉर्मल मोड में गेमिंग कर सकते हो। और गेमिंग के टाइम कोई एप्लीकेशन गलती से ओपन ना हो जाए तो आपको FN की प्लस विंडो की प्लस L की कीज, तीनों कीज को एक साथ प्रेस कर विंडो एंड एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हैं। फिर लेते रहो गेमिंग के मजे बिना डिस्टर्बेंस के आराम से। कीबोर्ड की इस की हेल्प से आप कीबोर्ड की RGB को ऑन ऑफ कर सकते हैं। एरो कीज के ऊपर आपको कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। RGB लाइट्स की ब्राइटनेस काफी ज्यादा है अगर आप कंपेयर करें इसे कोई भी गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड से। कीबोर्ड की RGB लाइट्स के कलर चेंज नहीं होते हैं,
इस कीबोर्ड की कीज को आप मैकेनिकल कीबोर्ड की कीज की तरह निकाल सकते हैं डस्ट क्लीन करने के लिए। कीज के नीचे कुछ इस तरह की आरजीबी लाइट्स होती है। दोस्तों ये कीबोर्ड एक सॉलिड मेटल फ्रेम से बना है, तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफी डिसेंट है इस कीबोर्ड की। इस कीबोर्ड की आरजीबी लाइट की ब्राइटनेस को आप FN प्लस पेज अप या पेज डाउन प्रेस करके इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं 3 लेवल तक। हालांकि यूजर मैनुअल में 4 लेवल तक मेंशन किया गया है, बट मैंने पर्सनली चेक किया तो 3 लेवल तक आरजीबी ब्राइटनेस को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों इस कीबोर्ड की आरजीबी में आपको एक इफेक्ट देखने को मिलता है, ब्रीदिंग इफेक्ट, जिसे आप FN प्लस स्टार की प्रेस करके ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह के फीचर्स के साथ आता है कॉस्मिक बाइट का टाइटन आरजीबी गेमिंग कीबोर्ड। तो हो गई बहुत सारी कीबोर्ड की बात, तो चलिए अब इस कीबोर्ड का कंक्लूजन भी आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों फाइनली बात करते हैं कंक्लूजन की कि ये कीबोर्ड आपको परचेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। दोस्तों करंटली ये कीबोर्ड फ्लिपकार्ट अमेज़न दोनों में अनअवेलेबल है और ये कीबोर्ड की जो सेलिंग प्राइस दिखा रही है वो 999 दिखा रही है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको यहाँ पे ये कीबोर्ड 600 to 750 के बीच में मिलता है तो आप ये कीबोर्ड को परचेस कर सकते हैं, ये एक अच्छी डील रहेगी। दोस्तों ये कीबोर्ड जब अमेज़न या फ्लिपकार्ट में अवेलेबल होगा, लेकिन उसकी प्राइस अगर 999 रुपीज ही रहती है, तो यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप ये कीबोर्ड लो, क्योंकि 999 रुपीज में इससे भी अच्छे फीचर्स वाले कीबोर्ड आपको मिल जाएगी कॉस्मिक बाइट के ही। कॉस्मिक बाइट के CBGK02 कोरोना वायर्ड RGB गेमिंग कीबोर्ड का भी रिव्यू हमने हमारे चैनल पे बना के रखा है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहां पे जाके वो वीडियो इस वीडियो के बाद देख सकते हैं और दोनों कीबोर्ड को कंपेयर कर सकते हैं। दोनों कीबोर्ड में सबसे पहला मेजर डिफरेंस ये है कि टाइटन गेमिंग कीबोर्ड एक मेटल बॉडी से बना हुआ है और जो कॉस्मिक बाइट का कोरोना गेमिंग कीबोर्ड है वो एक प्लास्टिक फ्रेम से बना हुआ है। तो ये मेजर डिफरेंस है दोनों के बीच में। दोस्तों दूसरा मेजर डिफरेंस ये है कि यहाँ पे ये कीबोर्ड में हमको एक ही RGB इफेक्ट देखने को मिलती है और कोरोना कीबोर्ड में हमको 9 तरह की डिफरेंट RGB इफेक्ट देखने को मिलती है। दोस्तों ये कीबोर्ड में आपको 6 एंटी घोस्टिंग कीज मिलती है और आपको कोरोना गेमिंग कीबोर्ड में आपको 19 एंटी घोस्टिंग की मिलती है। तो इस कीबोर्ड को यूज करने में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया, सेम टू सेम एक्सपीरियंस मुझे जो मैं कोरोना RGB गेमिंग कीबोर्ड में जो यूज करता हूँ सेम का सेम एक्सपीरियंस मेरा इस कीबोर्ड के साथ भी रहा। तो दो कीबोर्ड यूज करने में एकदम इजी है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। गेमिंग के लिए मैं इसको बेस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड कहूंगा। अगर ये आपको 600 to 750 की रेंज में आपको मिलता है तो मैं डेफिनेटली आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये कीबोर्ड के साथ जाइए। अदरवाइज अगर 999 रुपीज आपका बजट है तो आप डेफिनेटली CBGK02 कोरोना वायर गेमिंग कीबोर्ड के साथ जाइए। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल में नए तो नीचे गए लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं जल्दी नई वीडियो के साथ। थैंक यू, जय हिंद।